3000 आरपीएम तक भी जाएंगे तो भी आपको नहीं पता चलेगा। Hello people, welcome to my channel. Today we're gonna check the NVH level of Tata Altroz petrol and i20 E-Lite second generation petrol. So guys, before starting, I just want you all to subscribe my channel and after subscribing please press the bell icon. तो आप जाके जल्दी से सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, नीचे रेड बटन में क्लिक करिए सब्सक्राइब बटन में एंड उसके बाद बेल आइकन भी ज़रूर दबाइए। क्या आपने सब्सक्राइब किया? जल्दी से करिए सब्सक्राइब। सो अपन कार के अंदर जाएंगे, देन विल गोना चेक द एनवीएच लेवल ऑफ टाटा अल्ट्रॉज फर्स्ट। ओके, पेट्रोल है मेरी कार। ओके, सो चलते हैं अपन कार के अंदर। तो आपको मैं दिखा देता हूँ पहले अंदर का एनवीएच लेवल कितना है। ओके, आप देख सकते हैं 1920 जितना आ रहा था पहले। ठीक है, तो अब मैं दिखाता हूँ इसका इंजन नॉइस। ओके, इंजन नॉइस कितना है, स्टार्ट करते हैं अपन कार को। आप देख सकते हैं मेरी कार का आरपीएम 700 पे है मेरे कार का आरपीएम। अब मैं आपको इसका एनवीएच लेवल दिखाता हूं। आप देख सकते हैं एवरेज 33, 34, 35। ओके, एक बार और देख लीजिए। एक्चुअली अल्ट्रॉज में ज़्यादा नॉइस क्यों आ रही है? क्योंकि इसके फ्यूल पंप की आवाज़ आती है पीछे। जब भी आप अपनी कार स्टार्ट करते हैं चू करके आती है, चू करके कंटिन्यू ये बजते रहती है, उसके कारण थोड़ा सा ज़्यादा दिखा रहा है। बाकी आपको सेम ही लगेगा i20 और अल्ट्रॉज में। ओके, एकदम एकदम माइनर 1 dB का डिफरेंस आता है। ओके, तो आप उसको एकदम कोई डिफरेंस भी नहीं बोल सकते उसको। आप देख सकते हैं। अब मैं रेफ करके दिखाता हूँ आपको इंजन। आप देखिएगा यहाँ पे 2000 तक पहले रेफ करता हूँ। 3000 में रेफ कर रहा हूँ मैं। ये 2000 में। सो गाइस, आप देख चुके हैं। ओके, तो अब चलते हैं i20 में। अब चलते हैं i20 E-Lite के अंदर। ये सेकंड जनरेशन मॉडल है, पेट्रोल मॉडल है। ये है अस्टा टॉप मॉडल। ओके, i20 की। तो अब चलते हैं अपन अंदर। मैं आ चुका हूँ i20 के अंदर। अब मैं आपको एनवीएस दिखा देता हूँ पहले अंदर का। ओके, आप देख सकते हैं सेम अल्ट्रॉज के जैसे। अब मैं अपनी कार का इंजन स्टार्ट करूंगा, अब अपन उसके बाद देखेंगे। तो मैं i20 को स्टार्ट कर चुका हूँ। अब देखिए इसका आरपीएम 700 पे है। तो अपन देखते हैं अब अंदर नॉइस कितनी आ रही है इंजन की। ओके, आप देख सकते हैं डिफरेंस 4 सिलेंडर इंजन का। ये होता है रिफाइनमेंट लेवल। ओके, 32 एवरेज लेके चलते हैं। अब मैं आपको रेफ करके दिखाता हूँ। ओके, मैं इसको 2500 तक लेके गया था। आप देख चुके हैं इसका नॉइस। ओके, सो गाइस, थैंक यू सो मच। प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई चैनल एंड आफ्टर सब्सक्राइबिंग प्लीज़ प्रेस दी बेल आइकन। सो सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू गाइस।